हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल एंड दिस इज़ अंकिता ठाकुर। एंड सो आपने एक चीज़ नोटिस किया क्या कि मैंने अपने चैनल का नाम कुछ चेंज किया है। यस, तो मैंने अपने चैनल का नाम चेंज किया है फ्रॉम ट्विंकल स्टार रील टू स्कूटर रानी। सो मैंने स्कूटर रानी इसलिए रखा क्योंकि मेरे पर्सनालिटी को थोड़ा सूट करता है, क्योंकि मैं हमेशा स्कूटर से ट्रैवल करती हूँ। मतलब नॉट हमेशा बट 99% मैं स्कूटर से ट्रैवल करती हूँ। एंड इसका मतलब ये नहीं कि मैं हमेशा स्कूटर से ही ट्रैवल करूँगी। कभी कभी गवर्नमेंट ने जो इतनी सुविधाएं रखी उसका भी पूरे उपयोग करूँगी। सो अभी करते कुछ काम की बातें। सो लास्ट वीक हम लोग एक छोटे से ट्रिप पे गए थे, वो गोराई बीच पे गए थे। बट वहाँ से भी एक और जगह पे हम लोग गए थे एंड वो प्लेस था वाशी आइलैंड। एक्चुअली वहाँ पे एक फेस्टिवल होता है, हर साल होता है। वहाँ पे लोग हर साल जाते हैं एंड कुछ सेलिब्रेशन होता है। एंड उस प्लेस के बारे में शायद किसी को पता नहीं होगा, एंड इवन मुझे भी नहीं पता था, बट मेरे फ्रेंड की वजह से मुझे पता चला। एंड सो उसने मुझे इनवाइट किया तो मैंने डायरेक्टली हाँ बोल दिया, क्योंकि एक्सप्लोर करने के लिए तो मुझे परमिशन की ज़रूरत पड़ती नहीं है। आई एम ऑलवेज रेडी। सो एक दिन पहले सबका प्लान रेडी हो गया कि कितने बजे निकलना है एंड ऑल। फिर उसके बाद हम लोग दूसरे दिन रेडी होके निकले। निकलने से पहले मेरे साथ एक स्ट्रैटेजी हो गई। मेरी गाड़ी बंद पड़ गई क्योंकि वो स्टार्ट ही नहीं हो रही थी। मैं कितना उसको ट्राई कर रही थी बट कुछ रिस्पांस नहीं आ रहा था। फिर मुझे मैकेनिक को बुलाना पड़ा, फिर उसने आधा घंटा लिया, फिर स्टार्ट हुआ और तब तक मेरी फ्रेंड निकल चुकी थी। फिर उसके बाद में फटाफट हो गया मेरा एंड देन आई मूव ऑन। हम दोपहर के 12 बज रहे थे तब हम लोग वहाँ पे पहुँचे। उसके बाद क्या हुआ फिर आप मैंने कुछ शूट भी किया है, वो भी आप देख लो। एंड फिर मैं मिलती हूँ आपको बीच में। गोराई एंड अभी हम लोग एक आइलैंड पे जाने वाले हैं। ये जो छोटा छोटा बोट दिख रहा है, इससे हम लोग इस आइलैंड पे जाने वाले हैं। डर लग रहा है बट इट्स ओके। तो अभी हम लोग वो वाले बोट में जा रहे हैं, अभी तक उस पर बैठेंगे। सो आपने देखा किस तरह से वहाँ पे जाना पड़ता है। पहले छोटी बोट से थोड़े दूर तक जा, फिर वहाँ से हम लोग को बड़ी बोट में उन्होंने ट्रांसफ़र किया। शायद थोड़ा डीप था इसलिए शायद ट्रांसफ़र किया होगा। मैंने पहली बार इतने छोटी बोट में ट्रैवल किया है। मज़ा आ रहा था और थोड़ा डर भी लग रहा था, क्यों झूठ बोलूँ। और आगे देखो। फिर हम लोग वहाँ पे पहुँच गए एंड वो जगह बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी एंड चारों बाजू पूरा पानी पानी था। एंड वहाँ पे बीच में एक क्रॉस था एंड जहाँ पे हम लोग घूम रहे थे वहाँ पे पूरा पानी आ जाता है शाम के टाइम पे। एंड वो नज़ारा तो कुछ अलग ही होगा देखने के लिए, बट ठीक है, जितना भी मिला हम लोगों ने एंजॉय किया बहुत। अब अभी आगे देख लेना अभी क्या क्या हम लोगों ने एंजॉय किया।
उसके बाद जो थ्रिलर बोट राइड जो चालू हुई ना, बाप रे बाप, आप लोग देख लेना मैंने क्या क्या शूट किया है, क्योंकि इतना डर लग रहा था कैमरा निकालने के लिए, फिर भी मैंने अपने रिक्स लेके मैंने अपना एटलीस्ट फ़ोन और मैंने एक्शन कैमरा जो पूरा शूट किया, DSLR तो मैंने निकाला ही नहीं पानी के डर की वजह से, क्योंकि वो पानी पूरा अंदर आ रहा था। अभी मैं ज़्यादा बोलूँगी नहीं, आप देख लेना मैंने क्या क्या शूट किया है वहाँ पे। Finished our ride. It was awesome, seriously. It was thriller also, and so we are going back now. चलो बाय। शायद आपको इतना थ्रिलर लगा नहीं होगा, क्योंकि ऐसा पता नहीं चलता है, बट जब आप एक्सपीरियंस करोगे तभी आपको पता चलता है कि बाप रे बाप इतना डेंजरस होता है वो। एंड डर इसलिए लग रहा था क्योंकि स्विमिंग आती नहीं है, अगर कभी गिर गए तो इसलिए थोड़ा डर लग रहा था। अगर स्विमिंग आती थी तो मैं खुद जंप मार देती थी। आई वॉज जोकिंग। आप लोग मुझे इंस्टाग्राम एंड फेसबुक पे फॉलो भी कर सकते हैं। आईडी का नाम है स्कूटर रानी, एंड वहाँ पे मैं हमेशा स्टोरी पोस्ट करते रहती हूँ। विद दैट सेड गाइस, थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड पीस आउट फ्रॉम अंकिता ठाकुर।